जय गौ माता। ओम नमो नारायण। आज माघ पूर्णिमा और माघ पूर्णिमा के दिन देखिए अखंडानंद आश्रम में कितने सारे संतगण पधारे, संत भगवान पधारे हैं, सबके दर्शन हो रहे हैं। और संतों के दर्शन के साथ, उनकी कृपा के साथ आज अखंडानंद आश्रम में संतों का भोज भी हुआ। सभी संतों को पूज्य जयानंद बापू तिलक लगा रहे हैं, गुरुजी हार पहना रहे हैं। सभी संतगण प्रेम से भोजन प्रसाद पा रहे हैं। सभी भक्तगण सेवा में लगे हैं। बहुत ही आनंद का दिन है आज। संत प्रसाद, संत दर्शन और उसके साथ आज पूर्णिमा के दिन हमारे स्कूल के जो बच्चे हैं, जो हमारी गांव की स्कूल है, 250 बच्चे हैं, सभी को सुवर्ण प्राशन की जो औषधि है वो पिलाई गई। आंतरिक ऊर्जा, आंतरिक शक्ति का विकास करने वाली ये सुवर्ण प्राशन की औषधि सभी बच्चों को दी गई। और प्यार से सभी बच्चे देखो कैसे पी रहे हैं, कितने आनंद में हैं। बहुत ही आनंद है, बच्चों को भी आनंद है। संतों का दर्शन भी हुआ, बाल गोपाल का भी दर्शन हो रहा है। उसके बाद अखंडानंद आश्रम में चिकित्सा का देखो एक कार्य शुरू हुआ है, शुभ कार्य, जिसमें एक्यूपंक्चर, एक्यूप्रेशर, आयुर्वेदिक चिकित्सा, दोनों आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं। दोनों डॉक्टर सभी पेशेंट को, दर्दियों को देख रहे हैं और अच्छा भी हो रहा है। साथ में पंचगव्य का भी उपयोग किया जा रहा है आयुर्वेद के साथ। तो बहुत ही अच्छी चिकित्सा भी चल रही है, सभी दर्दी भी आए हुए हैं। उसके साथ आज पूर्णिमा है तो हमारे बाल गोपालों ने शिव जी का भजन भी गाया। बहुत प्यार से भजन गा रहे हैं देखो। और फिर बच्चे लोग ढोलक बजा रहे हैं, मंजीरा बजा रहे हैं, भजन गा रहे हैं। बहुत ही आनंद है आज पूर्णिमा के दिन। वैसे तो हर पूर्णिमा मनाई जाती है, पर आज संतगण पधारे, संतों का दर्शन हुआ तो आनंद में और बढ़ गया आनंद। देखो कितने खुश है बच्चे। और भजन के बाद बच्चों को भोजन भी दिया गया। सब भक्तगण भी भोजन कर रहे हैं, वो भी हुआ। तो आज पूर्णिमा बहुत अच्छी हुई। ओम नमो नारायण।